सर क्या हाल तुम्हारा? सर क्या कर रहे हो आप? हम यहाँ इतनी रात को क्या कर रहे हो आप यहाँ पे? हम बहुत ऊंची जगह पे आए हैं। अच्छा ये मैप में भी नहीं दिखती। अच्छा। हमारे दादा का जन्म हुआ है। और कौन आया आपके साथ? आपके साथ कौन कौन है? मेरा चाचू, मेरे कज़न, मेरा दूसरा चाचू। अच्छा हम आज अपनी पुरानी यादें ताज़ा करने आए हैं। अच्छा। हाँ ऐसा फील भी हो रहा है मेरे को। और आप ये क्या खा रहे हैं? जन्नत जन्नत। अच्छा जन्नत। वाह जन्नत है, सुकून आता है खाने से। अच्छा देखिए गाइस, यहाँ से दूर दूर पे घर दिख रहे होंगे। हाँ देखो।